3 सिम्टम से सफर कर रहे हैं, बहुत समय से सूखी खांसी है, ठीक नहीं हो रही है। दूसरी चीज, आपको लगता है कि हमेशा कुछ अटका हुआ है गले में। तीसरी चीज, आप आप हमेशा ऐसे करते रहते हैं। आप इनमें से एक भी सिम्टम्स या तीनों सिम्टम्स से सफर कर रहे हैं तो आपको एक ईएनटी एग्जामिनेशन की जरूरत है। सूखी खांसी हमेशा छाती के वजह से नहीं होती, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में कोई प्रॉब्लम हो उसके वजह से भी होती है। हमेशा इन्फेक्शन ही कॉज नहीं होता, और भी अदर रीजंस होते हैं जो आपको सिम्टोमेटिक ऐसे सिम्टम्स बॉडी देती है। सो प्लीज गो थ्रू एन ईएनटी चेकअप एंड गेट क्योर्ड।